नमस्कार, आदावर्द है। आप देख रहे हैं ZRFZ यूट्यूब चैनल में डॉक्टर आरिफ कुरैशी और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं इस वक्त की मौसम खांसी जो बेहतरीन दवा है और बहुत ही आजमूदार है, वो आप अपने घर पर भी ले करके इसका उपयोग कर सकते हैं, कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो। तो दोस्तों, इसके लिए आपको कुछ ज्यादा नहीं लेना है। दोस्तों, आपको केवल और केवल लेना है शहद। जी हाँ दोस्तों, आपको 1 चम्मच शहद लेना है और उसके साथ 1 चम्मच आपको अदरक का रस लेना है और दोस्तों आपको 1 चम्मच लेना है तुलसी का रस। कल दोस्तों ईद है, आज मैं इस वीडियो को शाम के अपलोड करूंगा, तो 1 चम्मच फिर से सुन लीजिएगा, 1 चम्मच तुलसी का रस, 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद। ये 3 चीजें आप इस्तेमाल कीजिएगा और बड़ी से बड़ी जिद्दी खांसी पूरी तरीके से दोस्तों चली जाएगी। और इसको 3 टाइम लेना है, सुबह, दोपहर, शाम। तो दोस्तों ये खांसी के लिए बहुत ही आजमूदार नुस्खा है। फिर एक बार सुन लीजिएगा, तुलसी का रस 1 चम्मच, अदरक का रस 1 चम्मच और शहद 1 चम्मच। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो था, कल फिर एक वीडियो के साथ मैं हाजिर होऊंगा। कल बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप लोग जरूर देखिएगा। तो दोस्तों देखते रहें ZRFZ यूट्यूब चैनल। तो खुदा हाफिज, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। दोस्तों एक बात और मैं बताना चाहता हूँ कि ठंडा पानी पीना बंद कर दीजिएगा, फ्रिज का पानी बंद कर दीजिएगा, कूलर बंद कर दीजिएगा। अगर आपके घर में AC है तो AC का उपयोग ना करें और बाहर की हवा लें। इस तरीके से आप लंबी सांस लें, अपने चेस्ट, अपने फेफड़ों को स्वस्थ रखें। जितना हो सके उतनी देर तक आप सांस रोक करके धीरे धीरे सांस छोड़ें। तो दोस्तों 2 मिनट का ये वीडियो था। तो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें। खांसी के लिए बहुत ही आजमूदार वीडियो मैंने आपको डाला है। तो खुदा हाफिज, अस्सलाम वालेकुम। तो देखते रहें ZRFZ यूट्यूब चैनल।